नमस्कार दोस्तों। स्वागत है मेरे YouTube चैनल मूवी किंग 223 पर। मैं एक बार फिर एक फ़ोन लेकर आया हूँ जिसका मुझे चार्जिंग जैक लगाना है। इस मॉडल का नाम है Redmi 6A। तो सबसे पहले तो हम इसे ओपन कर लेते हैं। हमेशा ध्यान रखिएगा दोस्तों, जब भी इसे ओपन करें तो जहाँ से सिम निकलती है वहाँ से ओपन कीजिएगा, इजीली ओपन हो जाएगा, जैसा कि आप वीडियो में देख भी रहे हैं। तो दोस्तों देखिए, इसे आराम से ओपन कीजिएगा, जल्दबाजी बिल्कुल मत करना। इसके जो फिंगरप्रिंट है वो फिंगरप्रिंट लगा हुआ है, इसमें फिंगरप्रिंट अटैच रहता है, तो इसलिए इसे जल्दबाजी ना करें। और ज़्यादा प्रेशर भी ना करें खोलने के लिए। ये जो फ़ोन होते हैं नॉर्मली ऊपर से ही हार्ड ओपन होते हैं, मैंने अक्सर फ़ोनों में देखा है। तो ध्यान से कीजिएगा, इसे ध्यान से ओपन कीजिए। देखिए ओपन हो गया, और यहाँ पे जो इसका फिंगरप्रिंट है एक पल में टूट जाता, इसलिए मैंने कहा था कि ध्यान से इस फ़ोन को ओपन कीजिए। तो सबसे पहले मैं जो इसके स्क्रू है उसे ओपन कर लेता हूँ, जिससे कि मैं चार्जिंग जैक लगा सकूँ आराम से। ये इसका पत्ते हैं दोनों, एक टच का होता है और एक बैटरी कनेक्टर और बोर्ड पीसीबी जो होती है उसका कनेक्टर होता है, मिडिल कनेक्टर पत्ता। तो ये इसका चार्जिंग पत्ता है जिसमें हमें जैक लगाना है। इसे सेट कर लेते हैं। इसे सेट कीजिए जिससे कि ये हिले ना, और जो हमें जैक लगाना है वो इजीली लग जाए। अभी ये साफ दिखाई देगा आपको, तो यहाँ थोड़ा सा पेस्ट रख देना है हम लोग को, जिससे कि जो ये है जले ना। ठीक है। जब भी आप हीट करें तो लगभग 350-60 के आसपास इसकी हीटिंग होनी चाहिए, और एयर 1.5 बहुत है, 1.5-2 बस बहुत है। ठीक है। इसके चार्जिंग जैक को अब हमें निकाल लेना है। आराम से निकालिएगा, ज़्यादा प्रेशर नहीं कीजिए, क्योंकि इसके जो पिन है जो चार्जिंग पॉइंट के वो टूट ना जाए, इसलिए हल्का हल्का इसको मूव करना चाहिए जब तक कि ये खुद से ना छोड़ दे, जब तक हमें प्रेशर नहीं दे के उठाना चाहिए इसको। देखिए मैं भी कर रहा हूँ, स्लो कर रहा हूँ, एकदम फास्ट नहीं। कुछ जो जैक होते हैं बहुत हार्डली होते हैं, इसलिए थोड़ा मजबूती से उसे थोड़ा निकालने में समय लगता है। कुछ जैक होते हैं सॉफ्टली निकल जाते हैं, ये बहुत हार्ड जैक लगा हुआ है, इसमें कंपनी के थ्रू लगा हुआ है ये जैक, इसलिए थोड़ा हार्ड है। देखिए इसने ऑटोमेटिक ही छोड़ दिया। तो अभी हमको इस पर नया जैक रखना है। ध्यान दीजिए, जब तक इसके सारे पॉइंट्स ओके ना हो जाए तब तक इसको दबा के रखना है। जब भी आप हीट देते हैं इसको तो ये बहुत आसानी से निकल जाएगा जैक, लेकिन इसमें करना क्या होता है, हमें थोड़ा सा प्रेस करके रखना होता है, जिससे कि जो सोल्डिंग है वो सूख जाए और जो जैक है वो चिपका रहे। तो अभी इसको हम साफ अप कर देते हैं।
फिर इसे साफ करने के बाद फिर इसको लगाया जाएगा जैक को। जो नॉर्मली फ़ोन होते हैं उनमें क्या होता है कि जैक को जब लगाते हैं तो जो पेस्ट होता है या जो गंदगी वगैरह होती है वो दुकान वाले साफ़ नहीं करते। तो मैं पर कर देता हूँ प्रॉपर तरीके से, जिससे कि जो उसका बोर्ड है वो साफ़ सुथरा रहे। तो इसको प्रॉपर साफ़ कर ले अच्छे से, जो भी पेस्टिंग वगैरह होता है, जो भी गंदगी वगैरह होती है वो सब साफ़ हो जाए। तो इसका चार्जिंग पत्ता लगा देते हैं हम, कनेक्टर और टच वगैरह का कनेक्टर जो होता है वो लगा के देते हैं। और इसको अब चेक करने के लिए मैं रख देता हूँ। देखते हैं कि क्या जो चार्जिंग जैक लगा है वो परसेंटेज बढ़ा है कि नहीं बढ़ा, हो रहा है चार्जिंग या नहीं हो रहा। इसने कनेक्ट तो कर लिया है, तो उम्मीद है कि ये जो चार्जिंग है वो भी बढ़ेगी। बस मुझे थोड़े समय के लिए इसको छोड़ना पड़ेगा। तो मैं इसको थोड़ी देर के लिए छोड़ देता हूँ ऐसे ही। तो दोस्तों, मेरी वीडियो अगर पसंद आए तो इसे लाइक कीजिएगा और सब्सक्राइब का बटन प्रेस कर दीजिए, जिससे कि मेरी वीडियो आप लोगों तक नोटिफिकेशन पहुंच जाए। ये देखिए 1% हो गया है, मतलब इसका जो जैक है वो चार्जिंग जैक प्रॉपर काम कर रहा है। तो धन्यवाद दोस्तों, मेरी वीडियो को देखने के लिए, सपोर्ट देने के लिए धन्यवाद।